अस्सलाम वालेकुम जी। होंडा 125 2006 मॉडल, इसकी रेस्टोरेशन सीरीज़ हम स्टार्ट करने लगे हैं। ये मेरा मोटरसाइकिल है और आपको इसकी कंडीशन चेक करवाते हैं कि इसकी कंडीशन कैसी है। तो ये इसका इंजन है, इसकी कंडीशन आप देख सकते हैं, रस्ट लगा हुआ है। इसका मैग्नेट कवर जो है ये देख सकते हैं टूटा हुआ है यहाँ से, इसको हम रिप्लेस करेंगे। इसका चेन कवर, ये चेन कवर जो है इसका, ये भी जंग काफ़ी लगा हुआ है, इसको ये भी हम रिप्लेस करेंगे यहाँ से। इसका जेनवन डालेंगे होंडा का, दोनों चीज़ें। टंकी टापे इसके चेंज करेंगे। ये रिम जो है इसकी आप देख सकते हैं रस्ट कितना ज़्यादा लगा हुआ है, तो इसको हम बफ़ करवाएंगे। इसी रिम को चलाएंगे क्योंकि रिसेंटली चेंज करवाया था, बारिश में खड़े होने की वजह से इसको जंग लग गया है, तो इसको हम बफ़ करवाएंगे। बाकी इसके शॉक्स वगैरह और इसके हब, उसके बाद ये इसके कवर्स जो हैं ये इसके बफ़ कराएंगे। इसी तरीके से ये बैक रिम भी जिसको जंग लगा हुआ है। सलेंसर आप देख सकते हैं, बैक साइड लाइट कोई नहीं टूटी भी, इसकी लाइट ये चेंज करेंगे। नंबर प्लेट और सलेंसर की हालत आप देख सकते हैं कितनी खस्ता हुई हुई है, इसको भी हम चेंज करेंगे। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें और वीडियो लाइक कर दें, क्योंकि ये पूरी सीरीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। इसमें हम कंप्लीट आपको रिस्टोरेशन दिखाएंगे इस बाइक की। मैं अभी आपको इसकी साउंड चेक करवाता